बस करो, गांव में हर कोई कह रहा है शहर चलो, मजदूरी मिल रही है। पर अंजलि, तुम्हें क्या लगता है मैं यहाँ यूं ही बैठा हूँ? ये खेत, ये मेरे पुरखों की सांसें हैं। शहर गया तो अपनी पहचान खो दूंगा, लोग मुझ पर हंसेंगे। और क्या है मजदूरी में? 2 सूखी रोटियां। ये आसमान, ये मेरे साथ साजिश कर रहा है। बस एक बार बारिश आ जाए, सब ठीक हो जाएगा। हाँ, जैसे बारिश नहीं, मोतियों की बरसात होगी, है ना? तुम्हारी ये उम्मीद हमें कंगाल कर देगी विशाल। कल से पेट में कुछ नहीं गया। सपनों की दुनिया छोड़ो, सच्चाई देखो। सच्चाई? सच्चाई ये है कि ये खेत मेरी रूह है अंजलि। इन्हें छोड़ ढक दिया तो अपने आप को कैसे देखूंगा? गांव वाले कहेंगे विशाल डरपोक निकला, सूखे से हार गया। तो क्या करें? यहाँ बैठकर भूख से मरे? गाय को देखो, उसकी हड्डियां गिन सकते हो। मैं खुद कितने दिन और चलूंगी? तुम्हारी ये जिद हमें डुबो देगी विशाल। तुम समझते क्यों नहीं? शहर में भीख मांगने जैसी मजदूरी, उसमें क्या जिंदगी? दिन भर पसीना बहेगा, फिर भी पेट खाली रहेगा। यहाँ कम से कम अपनी मिट्टी तो है। बस थोड़ा इंतजार करो, वो देखो दूर बादल घिर रहे हैं। बादल हर साल आते हैं, हर साल खाली हाथ लौटाते हैं। तुम्हारी बातें सुनकर लगता है आसमान तुम्हारा दोस्त है, पर वो हमारा दुश्मन बन गया है। और कितना इंतजार करूं विशाल, मेरे पास जवाब नहीं। बस ठोड्ढा और अंजलि, ये सूखा हमेशा नहीं रहेगा। मेरा दिल कहता है बारिश आएगी, और अगर नहीं आई तो फिर सोचेंगे। पर अभी हार मान लूं, ये मुझसे नहीं होगा। तुम्हारा दिल कहता है, पर मेरा पेट चीख रहा है। ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्जी, पर ये छप्पर और ये खेत हमें कब तक संभालेंगे? सोच लो विशाल, मैं तो हार चुकी हूँ। अरे विशाल, तालाब के पास क्या कर रहा है? सुना है खेत सूख गया। अब तो बेचने का वक्त आ गया। मुझे दे दे, अच्छे दाम दूंगा। गांव में कोई नहीं देगा इतने। सेठ जी, अपनी चालाकी कहीं और दिखा। ये खेत मेरा है, मेरे बाप दादा का खून है इसमें। इसे बेचूंगा नहीं। बस देखना, आसमान में बादल आ रहे हैं, बारिश होगी, सब ठीक हो जाएगा। बादल? अरे विशाल, ये बादल तो हर साल आते हैं और खाली हाथ लौट जाते हैं। पिछले साल भी यही सपना देखा था ना तूने? तेरी ये उम्मीद तुझे गर्त में धकेल देगी और फिर मेरे ही दरवाजे पर आना पड़ेगा। सपना नहीं, हकीकत है ये। तुम जैसे लोग बस मौके की ताक में रहते हो, पर मैं अपनी जमीन को तुम्हारी लालच का शिकार नहीं बनने दूंगा। बारिश आएगी और मेरे खेत फिर से हरे भरे होंगे। अरे वाह, बड्ढी बड्ढी बातें। पर तेरा खेत तो अभी भी रेगिस्तान बना हुआ है। सोच ले विशाल, मेरे पास पैसा तैयार है। बारिश का इंतजार करते करते कहीं तू भूखा न मर जाए। भूखा मरूं या जीऊं, वो मेरी मर्जी। तू यहां से निकल सेठ जी। ये खेत मेरा है और रहेगा। बादल झूठ नहीं बोलते। ठीक है, जैसी तेरी मर्जी। पर जब बारिश धोखा देगी तो मेरे दरवाजे खुले हैं। सोच लेना विशाल। देखो अंजलि, मैंने तुमसे कहा था ना, ये बारिश मेरी बात सुन रही है। रात से बरस रही है और अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रही। ये आसमान हमसे हार गया। अब हमारी जिंदगी दूसरों से कहीं बेहतर होने वाली है। हाँ विशाल, आप सच कहते थे। ये बारिश देखकर दिल को ठंडक मिल रही है। कल तक मैं सोच रही थी बस भूख और सूखा ही हमारा नसीब है, पर आज आप देखिए, ये बूंदें जैसे हमारे लिए आसमान के खुशी के आंसू हैं। अब आप कहते हैं ना, हमारी जिंदगी में वो दिन आएंगे जब हमें किसी के आगे झुकना नहीं पड़ेगा। हाँ अंजलि, अब तुम देखोगी, सब बदल जाएगा। ये पानी हमारे खेतों को फिर से हरा कर देगा। मैं कल ही बीज बोऊंगा, फसल होगी, गाय को चारा मिलेगा। गांव वाले देखेंगे कि तुम्हारा विशाल हारा नहीं। अब हमारी जिंदगी सिर्फ गुजरने वाली नहीं होगी। हम झेंगे, हंसेंगे और अपने बच्चों के लिए कुछ बनाएंगे। सोचो, एक दिन हमारा पक्का घर होगा और कोई हमें कमजोर नहीं कहेगा। विशाल, तुम्हारी ये जिद सच में रंग लाई। मैं तो हर दिन तुमसे कहती थी कि शहर चलें, कुछ करें, पर तुम रुक गए, आसमान को देखते रहे।
अब तुम देखो, ये बारिश हमारे लिए कितना बड़ा तोहफा लेकर आई है। अब हम दूसरों की तरह नहीं रहेंगे। हम अपनी मेहनत से वो सब पाएंगे जो तुमने सपनों में देखा। गांव में लोग कहेंगे कि विशाल और अंजलि ने मुश्किलों को पीछे छोड़ दिया। अंजलि, ये सब तुम्हारे साथ की वजह से है। अगर तुम मेरा हौसला न बढ़ाती तो शायद मैं कब का टूट गया होता। अब तुम देखो, ये बारिश हमारी नई शुरुआत है। खेत हरे होंगे, हमारा छप्पर भी एक दिन पक्का बनेगा। हमारी जिंदगी अब सिर्फ भूख और मजबूरी की नहीं होगी। हम सपने पूरे करेंगे, अपने तरीके से जिएंगे। हाँ विशाल, अब तुम कहते हो तो हंसने के दिन आएंगे। ये बारिश अभी बरस रही है और हर बूंद हमारे लिए उम्मीद लेकर आई है। कल तक जो सूखा हमें डरा रहा था, आज उसकी जगह ये पानी हमारा हौसला बन गया है। तुम कहते हो तो हमारी जिंदगी दूसरों से कहीं ऊंची होगी। चलो थोड़ा और भीगते हैं, ये बारिश हमारी जीत है। सब कुछ तबाह हो गया। पानी का रेला बह रहा था, मिट्टी कीचड़ बनकर बह गई। जो कुछ भी बचा था वो भी डूब गया। ये आसमान मेरे साथ ऐसा धोखा कर गया कि अब कुछ नहीं बचा हमारे पास। क्या कह रहे हो तुम विशाल? सुबह तो तुम खुशी से चिल्ला रहे थे कि बारिश ने हमारी सुन ली, अब हमारी जिंदगी बदल जाएगी। मैंने भी तुम्हारे साथ सपने देखे थे कि अब खेत हरे होंगे, हमें भूख नहीं सहनी पड़ेगी। ये सब कैसे हो गया? कुछ तो बचा होगा ना खेत में, कुछ तो उम्मीद होगी। कुछ भी नहीं बचा अंजलि। मैंने अपनी आंखों से देखा, खेत में पानी ही पानी था, जैसे कोई प्रलय आ गई हो। जो मिट्टी थी वो तालाब में बह गई, जो पौधे सूखे में भी जिंदा थे वो अब पानी में गल रहे हैं। मैं खड्डा खड्डा देखता रहा पर कुछ कर नहीं सका। ये बारिश हमारी उम्मीद नहीं, हमारा काल बन गई। तो अब क्या करेंगे विशाल? तुम्हारी वो सारी बातें, वो सपने सब पानी में बह गए। मैं तो सुबह से सोच रही थी कि अब गाय को चारा मिलेगा, हमें 2 वक्त की रोटी मिलेगी, ये छप्पर भी शायद ढहने से बच जाएगा। पर अब ये सुनकर लग रहा है कि हम फिर वहीं आ गए, भूख और मजबूरी के पास। ये बारिश हमारी खुशी क्यों छीन ले गई? क्या हमारा नसीब ही ऐसा है कि हर बार बस हार ही हार देखें? मुझे क्या पता था अंजलि कि ये बारिश इतनी निर्दयी निकलेगी। मैं तो सुबह बाहर खड़ी नहीं जाता था, हाथ फैलाकर बूंदों को छू रहा था, सोच रहा था कि अब हमारा वक्त आ गया। पर जब खेत की ओर गया तो बस विनाश दिखा। पानी इतना तेज बह रहा था कि मैं कुछ बचा भी नहीं सका। मेरे हाथ खाली रह गए, न फसल, न खेत, न कोई रास्ता। मैंने इस आसमान पर बहुत भरोसा कर लिया और उसने मुझे ठोकर मार दी। शायद मेरी जिद ही, शहर चले, मजदूरी करें। पर तुम कहते थे कि बारिश आएगी, सब ठीक हो जाएगा। मैंने भी सोचा कि शायद तुम सही हो, पर अब ये हाल देखकर दिल टूट रहा है। हमारे पास न खाने को कुछ है, न गाय को देने को, न ये छप्पर हमें बचा पाएगा। तुम ही बताओ, अब हम कहाँ जाएंगे, कैसे जिएंगे? इस बारिश ने तो हमसे सब कुछ छीन लिया। अंजलि, मैं भी यही सोचकर परेशान हूं। मेरी जिद ने हमें यहां तक पहुंचाया और अब मेरे पास तुम्हारे सवालों का कोई जवाब नहीं है। मैं सोच रहा हूं कि काश मैंने तुम्हारी बात मान ली होती, शहर चले गए होते, कम से कम 2 रोटी तो मिलती। पर अब तो वो रास्ता भी दूर लगता है। मेरे दिमाग में बस एक सवाल घूम रहा है, हमने क्या गलती की थी जो ये सब हमारे साथ हुआ? मैं तो बस अपनी जमीन बचाना चाहता था, अपने पुरखों की निशानी को जिंदा रखना चाहता था। विशाल, अब गलती ढूंढने से क्या होगा? जो गया सो गया, पर अब आगे का सोचना होगा। हमारे पास सच में कुछ नहीं बचा। एक रास्ता मेरे दिमाग में आ रहा है, सेठ जी से कर्ज मांग सकते हैं। वो कल तालाब के पास कह रहा था कि उसका ऑफर खुला है, शायद कुछ पैसे दे दे तो कम से कम भूख से तो बच जाए, गाय को भी कुछ दिन चारा मिल जाए। अंजलि, तुम क्या कह रही हो? उस भेदिए के आगे हाथ फैलाने को कह रही हो? वो तो मेरे खेत को हड्डा ढांपने के लिए मुंह खोले बैठा है। कर्ज लिया तो वो मेरी जमीन अपने नाम लिखवा लेगा, फिर हम कहां जाएंगे? उसकी गुलामी करेंगे जिंदगी भर। मैं ऐसा नहीं कर सकता, ये मेरे लिए मौत से भी बदतर है। तो फिर क्या करें विशाल? तुम ही बताओ कोई रास्ता। खेत गया, फसल गई, हमारे पास न एक दाना बचा है, न कोई उम्मीद। सेठ जी भले ही ठग हो,
पर अभी वो ही एक सहारा दिख रहा है। मैं भी नहीं चाहती कि हम उसके आगे झुकें, पर क्या करें? भूखे मरे? गाय को मरते देखें? कम से कम कर्ज ले लें, कुछ दिन जी लें, फिर कोई और रास्ता सोचेंगे। तुम्हारी जिद ने हमें यहाँ तक पहुँचाया, अब तुम्हारा ही सहारा है। सेठ जी, आपसे एक बात करने आया हूं। हालात बहुत बुरे हो गए हैं। बारिश ने मेरा सारा खेत तबाह कर दिया, मिट्टी बह गई, फसल डूब गई। घर में अंजलि भूखी बैठी है, गाय मरने की कगार पर है। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं बचा। सोचा शायद आप कुछ मदद कर दें। अरे विशाल, तू यहाँ कैसे? कल तो बड़े जोश में था ना, कह रहा था कि बारिश आएगी, सब ठीक हो जाएगा। मैंने कहा था मेरी बात सुन ले, पर तू तो आसमान के भरोसे बैठा था। अब क्या हुआ? खेत डूब गया। सुबह तक मैं खुश था, सोच रहा था कि अब खेत हरे होंगे, अंजलि को भूखा नहीं देखना पड़ेगा। पर यह बारिश मेरे लिए नहीं, मेरे कहर बनकर बरसी। सारा खेत पानी में डूब गया, कुछ नहीं बचा। बस आपसे कर्ज मांगने आया हूं। कर्ज? तू? अरे विशाल, मैंने तो तुझे अच्छे दाम दिए थे, तब क्यों नहीं बेचा? अब कर्ज मांगने आया है? मेरे पास तेरे जैसे बेवकूफों के लिए फालतू पैसा नहीं पड़ा है। जा कहीं और ढूंढ। सेठ जी, आप ऐसा मत कहिए। मैं मजबूरी की हद तक पहुंच चुका हूं, आपके सामने खड़ा हूं। अंजलि घर में भूख से तड़प रही है। सेठ जी, मैं आपके सामने पैर पकड़ लूंगा, बस मेरी बात सुन लीजिए। मेरे पास सच में कोई रास्ता नहीं है। अंजलि की भूखी आंखें मुझे सोने नहीं दे रही हैं। गाय को बचाना चाहता हूं, वो मेरे लिए परिवार जैसी है। आपसे भीख नहीं, कर्ज मांग रहा हूं। बस थोड़ा सा पैसा दे दीजिए, मैं अपनी जिंदगी फिर से शुरू करने की कोशिश करूंगा। आपकी मेहरबानी होगी। पर मुफ्त में कुछ नहीं मिलेगा। तुझे कर्ज चाहिए तो एक शर्त माननी पड़ेगी। मैं तुझे 500 रुपए दे दूंगा, लेकिन इसके बदले तेरा खेत मेरे नाम लिखवा दे। जब तू पैसे लौटा देगा तब खेत वापस ले लेना, वरना वो मेरा हो जाएगा। बोल, मंजूर है कि नहीं? क्या सेठ जी, आप ये क्या कह रहे हैं? मेरा खेत, वो मेरे पुरखों की धरोहर है, मेरी जिंदगी का आखिरी सहारा है। उसे आपके नाम लिख दूं? ये तो मेरे लिए अपनी जान बेचने जैसा है। आप कुछ और सोचिए, कोई और शर्त रखिए। पैसे ज्यादा ले लीजिए, ब्याज लगा दीजिए, पर खेत को मत मांगिए। अरे विशाल, मेरे पास यही शर्त है और ये आखिरी मौका है। तुझे पैसा चाहिए तो कुछ देना भी पड़ेगा। तेरा खेत वैसे भी डूबा हुआ है, उसका कोई मोल नहीं अब, फिर भी मैं उसे ले रहा हूँ। 500 रुपए ले जा, अपनी भूख मिटा, गाय को खिला, पर ये समझ ले, पैसे वक्त पर नहीं लौटाए तो खेत मेरा। फैसला तेरा है, मेरा वक्त मत खराब कर, हाँ या ना बोल। सेठ जी, आप मेरी बेबसी का फायदा उठा रहे हैं। ये शर्त नहीं, मेरे लिए मौत का फरमान है। खेत चला गया तो मैं क्या करूंगा? अंजलि को क्या मुंह दिखाऊंगा? पर मेरे पास और रास्ता कहां है? भूख मुझे यहां खींच लाई। ठीक है, आपकी शर्त मंजूर है। 500 रुपए दे दीजिए, मैं खेत लिख दूंगा, पर यह मेरे लिए जहर का घूंट पीने जैसा है। यह फैसला मेरी सबसे बद्दी हार है। विशाल, तू समझदार निकला। ये ले 500 रुपए, जा अपनी जिंदगी संभाल।